नमस्कार दोस्तों, ये जो मनी प्लांट दिख रहा है और आप भी चाहते हो कि आपके घर भी हरी भरी नहीं रहती है, तो आज हम बताते हैं आपको अच्छी सी टिप्स। ये मनी प्लांट जो है, आप इसमें एक हफ्ते में एक बार जो अपनी सब्जियों का जो पानी होता है, आलू प्याज का जो भी पानी होता है, वो पानी आप इसमें डाल सकते हैं और आपका मनी प्लांट हरा भरा रहेगा। साथ ही साथ इसके साथ साथ आप जो गोबर का खाद होता है, उसका पानी भी इसमें आप डाल सकते हैं। तो ये आपका मनी प्लांट जो है हमेशा गर्मियों में हरा भरा रहेगा। तो गाइज, कैसी लगी जानकारी?